ملاحظہ کیجئے زمبیل نامہ کی 33 قسط، خدیجہ مستور کی تحریر، کانٹا۔ جلال میاں آج خامخواہ فکر کیے جا رہے تھے۔ تعلیم ختم کرنے کے بعد اس ٹھاٹ سے پرائی روٹیوں پر عیش کرنا کچھ زیادہ نہ بھا رہا تھا۔ اچھی سی ملازمت کی تلاش تھی، مگر خالو جان کو تو دنیا کا ہوش نہ تھا۔ جب سے ان کے ابا کی حالت خراب ہوئی تھی وہ کسی کام کے نہ رہ گئے تھے، اور اچھی سی ملازمت ان کی مدد کے بغیر ملنا ناممکن تھی۔ بھائی جانے کیا سوچے جا رہے ہیں، پڑھائیے نا۔ سریا اسے یوں چپ چاپ دیکھتے دیکھتے اکتا گئی تھی۔ کتنی دیر سے کتابیں لیے بیٹھی تھی، مگر وہ حضرت تھے کہ سوچ میں غرق۔ میں سوچ رہا ہوں سریا کہ کب ملازمت ملے گی اور کب تمہیں انگوٹھی پہناؤں گا۔ فکروں سے نجات دلانے کے لیے یہ عشق بھی امرت دھارا سے کچھ کم نہیں ہوتا۔ ہاں ملازمت تو اس وقت ملے گی جب دادا جان مریں گے۔ اس نے ایک لمبی سانس لی۔ اور اس کے لیے ایک عمر چاہیے جلال بھائی۔ وہ رنجیدہ ہو گئے، اب تو ان کی حالت سخت ردی ہو رہی ہے۔ پر جلال بھائی، یہ دادا جان تو کسی اچھے موقع سے مریں گے، شاید اس وقت جب میرے ارمان مر چکے ہوں، یا پھر میں ہی۔ اس کا گلا رونتنے لگا۔ سرو تم پٹو گی میرے ہاتھ سے۔ جلال اسے بہلانا چاہتا تھا کہ خالہ بھی دادا جان کے کمرے سے نکلی، تیز تیز قدم اٹھاتی صحن تک آئیں، پھر دھڑام سے پلنگ پر گر کر الٹی سیدھی سانسیں لینے لگیں۔ باورچی خانے سے بوا نصیبن بھاگی، جلال کی امی بھی کسی کمرے سے نکل کر دوڑیں۔ ادھر سے جلال اور سریا بے تحاشا بھاگے۔ بوا نصیبن ان کے تلوے سہلا رہی تھیں، جلال کی امی بہن کا سر گود میں لیے سہلا رہی تھیں۔ اے باجی باجی، ارے کیا ہو گیا؟ اے جلال دوڑ کر کسی ڈاکٹر کو بلاؤ بیٹا۔ سریا اپنی امی کی یہ حالت دیکھ کر بری طرح رو رہی تھی۔ جلال ڈاکٹر کو بلانے مڑا ہی تھا کہ خالہ بی نے آنکھیں کھول دیں اور جلال کو ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ میں تو بالکل اچھی ہوں۔ وہ مسکرائیں۔ ان کی زبان بند ہو گئی ہے، انہوں نے بڑی نقاہت سے کہا۔ کیا بڈھے کی زبان بند ہو گئی؟ جلال کی امی مارے نفرت کے بہن کے خسر کو بڈھا کہا کرتی تھی۔ کیا سچ دادا جان کی زبان بند ہو گئی؟ سریا جلال کی طرف بڑھی۔ ہائے جلال بھائی، ذرا جا کر دیکھی کہیں امی کو دھوکا تو نہیں ہوا۔ جلال چپ چاپ کھڑا تھا۔ اے میں کہتی ہوں بہو بیگم کو دھوکا ہی ہوا ہوگا، بوا نصیبن کو یقین نہ آ رہا تھا۔ چاہیے نا جلال بھائی۔ سریا نے جلال کا بازو کھینچا۔ اس نے بڑی بے بسی سے سریا کی طرف دیکھا۔ میں نہیں جا سکتا۔ 3 پہلے کی بات وہ بھولا نہیں تھا۔ ان کے ابا ڈبل نمونیے میں مر گئے تھے۔ وہ تعلیم چھوڑ کر کلرکی کی تلاش میں تھا کہ خالہ بھی کھڑی ڈولی آئیں اور بہن اور بھانجے کو کلیجے سے لگا کر اپنے گھر لے آئیں۔ ان کی امی نے تو اتنی شاندار عمارت میں آ کر فوراً آنسو پونچھ ڈالے تھے، لیکن اس کا جی نہ لگ رہا تھا۔ امی نے خالہ بی کے خسر کے ہزاروں قصے سن رکھے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ خالہ بی کے عزیزوں کو ایک منٹ کے لیے بھی برداشت کرنا مشکل ہے۔ اس سے پہلے اس گھر میں اس نے کبھی قدم نہ رکھا تھا۔ کبھی تیسرے چوتھے مہینے خالہ بی چند منٹ کے لیے آتی، رو رو کر اس کی امی سے باتیں کرتی اور جلدی سے چلی جاتی۔ جس وقت سے وہ یہاں آیا تھا، دل پر عجیب سا بوجھ محسوس کر رہا تھا۔ شام کو جب خالو جان دفتر سے آئے تو وہ ان کے ساتھ دادا جان کی مزاج پرسی کو گیا۔ امی بھی ساتھ تھی۔ دادا جان نے بڑی اعتنائی سے سب کو دیکھا۔ خالو جان نے بے حد خوش ہو کر انہیں بتایا کہ وہ جلال کو اپنے گھر لے آئے ہیں، وہ بس یہیں اپنی تعلیم پوری کرے گا۔ 4 کی طویل بیماری نے انہیں کتنا کمزور کر دیا تھا، پھر بھی غصے سے ان کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ ان سے کہو نصیر بلڈنگ یتیم خانہ نہیں ہے، وہ بری طرح کپکپا رہے تھے۔ ہم ان کی یتیمی کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ یتیم ہو گئے ہیں تو بھیک مانگ کر پیٹ بھریں، مزدوری کر کے روٹی کمائیں۔ نصیر بلڈنگ میں کسی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، ہم نے دولت ان کے لیے جمع نہیں کی۔ جلال کے خالو نے شرم سے سر جھکا لیا۔ امی سسکیاں بھرتی ہوئی باہر بھاگی اور وہ اپنے کمرے میں جا کر سامان باندھنے لگا۔ خالہ بی نے سنا تو دوڑی آئیں اور بہن بھانجے سے لپٹ لپٹ کر رونے لگی۔ میں نہیں جانے دوں گی، تم یہی رہو گے، تم لوگ چلے جاؤ گے تو میں دکھ سے مر جاؤں گی۔ اب بڈھے کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ تم لوگ یہاں ہو، اللہ نے اسے چلنے پھرنے سے معذور کر دیا ہے۔ تمہارے خالو بھی یہی کہتے ہیں کہ اب ابا جان کو کچھ نہیں معلوم ہوگا۔
जलाल अपनी बात पर अड़ा रहा। वो जाएगा और जरूर जाएगा, मेहनत करके रोटी भी कमाएगा और तालीम भी पूरी करेगा। मगर ऐन वक्त पर सुरैया आड़े आ गई। खाला भी जलाल की जिद पर रोती रोती कमरे से निकल गई तो सुरैया सामने आ खड़ी हुई। जलाल भाई, क्या आप सचमुच चले जाएंगे? आप तो एक दिन भी हमारे पास नहीं रहे, मुझे अपने साथ ले चलिए। वो मुंह फेर कर खड़ी हो गई। अरे तो ये बात है? उसने सुरैया का मुंह अपनी तरफ फेरा तो वो जाने कैसी उल्टी पुल्टी नजरों से उसे देख रही थी। जलाल ने चुपके से सामान खोल दिया। सुरैया कमरे से भाग गई। थोड़ी देर तक उसका दिल इतनी जोर से फड़कता रहा कि पसीने आ गए। खाला भी अभी तक आंखें बंद किए पड़ी थीं। उनके चेहरे पर ऐसा सुकून और मसरत और थकन थी जैसे अभी अभी पलौठी का बेटा पैदा हुआ है। जरा देर तक तो मुझ कम बख्त को यकीन ही ना आया कि उनकी जबान बंद हो गई है। जी मानता ही नहीं था कि मैं बदबख्त भी ये दिन देखूंगी। अपने नसीब में भला कोई खुशी काहे को आई थी? ये हालत हो गई कि पांव अब तक कांप रहे हैं। मारे खुशी के खाला भी का चेहरा चमक रहा था। ऐ बुआ नसीबन, जरा सा अनार का शरबत तो बना लाओ, इख्तिलाज के मारे बुरा हाल है। वो कराहते हुए उठ बैठी। जलाल बड़ी सादत मंदी से उनके हाथ सहला रहा था। बुआ नसीबन शरबत बनाने गई तो सुरैया अपनी अम्मी के पांव सहलाने बैठ गई। वो बार बार जलाल की तरफ देख रही थी और जलाल नजरें चुरा रहा था कि कहीं खाला भी को शुबा ना हो जाए। भला वो क्या कहेंगी कि उनके एहसानों का यही बदला है। इधर खाला भी जलाल को हाथ सहलाते देख कर मारे शफकत के चेहरे से नजरे ना हटा रही थी। बाजी, अब तो जी चाहता है कि आपके खुसर की ज्यारत कर आऊं। कान तो बंद नहीं हुए उनके? जरा ये तो बताऊं कि हम तो ठाट से नसीर बिल्डिंग में रह रहे हैं, अब कर लो जो कुछ करना है। अल्लाह मेरी, इतना काले दिल का आदमी जमाने में ना होगा। क्या कुछ ना कहा था उस दिन। जलाल की अम्मी रंजीदा हो गई। ऐ अब जो तुम्हारे जी में आए कह लो। वो नसीबन के हाथ से शरबत का ग्लास लेकर एक ही सांस में पी गई। अपनी बुआ नसीबन का जोड़ा पक्का रहा। ऐ लीजिए बहू बेगम, इस सफेद चौंडे पर। बुआ नसीबन सर खोलकर जोर से हंसी। जन्म भर अच्छा कपड़ा ना पहना था, बस हसरत ही रही कि कभी तो फटा पुराना रेशमी कपड़ा जिस्म को छू जाए। वही जन्म भर की हसरत इस वक्त आंखों में टूट पड़ी थी। सुरैया की पैदाइश के वक्त से इस घर की खिदमत कर रही थी, सिर्फ रोटी और फटे पुराने कपड़े पर। इस पर भी सुरैया के दादा जान पीछे पड़े रहते कि निकाल बाहर करो सुसरी को, ये इधर उधर फिरने वाली औरतें बहुत खतरनाक होती हैं। वो तो बहू बेगम और सुरैया का सलूक था जो इस घर में बाल पक गए और कभी जाने का नाम न लिया। वरना इस तरह तो रोटी कपड़ा हर घर में मिल जाए है। शौहर के मरने के बाद ये दूसरा घर था जहां उसने नौकरी की और यहीं की हो रही। न कोई अजीज न रिश्तेदार, जिस दिन से इस घर में कदम रखा फिर बाहर की सूरत न देखी। डर के मारे कभी साफ कपड़ा भी न पहना कि बड़े मियाँ आवारा कहकर खाल ना उधेड़ डालें। सुरैया के फटे हुए रेशमी कपड़ों को ललचाई हुई नजरों से देखकर रह जाती। बस इसके बाद तो हमारी सुरैया बीबी के हाथ पीले कीजिए धूमधाम से। बुआ नसीबन तरंग में आ चुकी थी। जलाल ने कनखियों से सुरैया की तरफ देखा, वो भी चुपके चुपके उसे देख रही थी। अरे कोई दूल्हा ढूंढने जाना है जो देर लगेगी? बस 40वीं की देर है, फिर देखना खैर से क्या धूम मचती है। खाला भी ने बड़ी मोहब्बत से जलाल को देखा तो उसने बौखलाकर नजरें झुका ली। दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसका जी चाह रहा था कि खाला भी से लिपट जाए। उसे क्या खबर थी कि उन्होंने अपनी बहन और भांजे को इसी दिन के लिए तो कलेजे से लगाया था, वरना सुरैया में तो वो ऐप था जो किसी घर में चैन से सांस न लेने देता। उसकी पैदाइश के वक्त दादा जान की भेजी हुई जाहिल दाया ने जाने क्या हेर फेर की कि बच्ची का हाथ छाने से उतर गया। सुरैया के अब्बा ने घबरा कर कई मरतबा कहा कि हस्पताल से डॉक्टरनी बुला लें, मगर दादा जान ने डपट दिया। ये उसी का अंजाम था कि सुरैया उल्टे हाथ से पाव भर वजन भी ना उठा पाती। उस पर से बदनामियां दादा जान ने कहीं का ना छोड़ा था। सुरैया स्कूल में पढ़कर आवारा हो चुकी है। अपना दादा कैसा भी हो, लोग खूब जानते भी हों, फिर भी कुंवारी लड़की के लिए तो हर बात का यकीन कर लेने को जी चाहता है। इस घर में सुरैया के लिए कभी भूले से भी कोई पैगाम ना आया। चलो सरो, थोड़ा सा पढ़ लो। जलाल जैसे कुछ ना समझते हुए उठ खड़ा हुआ।
इस वक्त सुरैया उसे कैसी प्यारी लग रही थी। नहीं नहीं, अब मत पढ़ना, मैंने कलवा को दफ्तर भेजा है, तुम्हारे खालू आते ही होंगे, वो कहेंगे कि हमारे अब्बा का तो आखिरी वक्त है और यहाँ पढ़ाइयाँ हो रही हैं। जलाल शर्मिंदा हो गया, अब भला कोई कैसे उनके आखिरी वक्त पर मुंह बनाकर बैठे। वो उठकर अपने कमरे में जाने लगा तो सुरैया भी साथ हो ली। जलाल, मेरे हाथ का ऐप तुम्हें तकलीफ तो नहीं देगा, वो रंजीदा हो रही थी। सर्रो, मैं तुम्हारे वो सब काम कर दिया करूंगा जो तुमसे ना हो सकेंगे, मैं तुम्हारे बच्चे भी खिलाया करूंगा और हाय चुप भी रहिए। सुरैया घबराकर दूसरी तरफ मुड़ गई। जरा देर बाद खालू जान आ गए। जलाल उनके पास गया मगर वो कुछ भी ना बोल सके, चेहरा फक हो रहा था। वो दो मिनट के लिए अपने बाप के पास गए और बाहर आकर कलवा को बुलाया कि जाकर खानदान के सब घरों में इत्तला कर दे कि बड़े मियाँ का आखिरी वक्त है, आकर मुंह देख लें, बाद में कोई गिला ना करे। जलाल मियाँ, तुम जरा अब्बा जान के पास बैठो, मुझ में तो इतनी ताकत नहीं कि उन्हें इस हालत में देखूं। कलवा के जाने के बाद उन्होंने जलाल से कहा और वो बड़ी सादत मंदी से उठ खड़ा हुआ। वो दादा जान के कमरे में कदम रखते हुए झिझक रहा था। इस वक्त भी उसे वही पुरानी बात याद आ रही थी, मगर वो हिम्मत करके कमरे में दाखिल हो गया। क्या दिल दहलाने वाला मंजर था। 80 साल की खुश्क हड्डियां बिस्तर पर ढेर थीं, सर के बाल उड़ गए थे, एक जरा से दाने ने फैलकर पूरे हाथ को लपेट में ले लिया था। रोज की मरहम पट्टी के बावजूद सारे कमरे में पीप की बू बसी हुई थी। बस एक आंखें थीं कि गहरे गणों में पड़ी हर तरफ देख रही थी। सफेद चमकती हुई आंखों में जाने क्या बात थी कि देखकर जी डर जाए। जलाल उनके सिरहाने कुर्सी खींचकर बैठ गया ताकि आंखों का सामना ना हो। वो जरा जरा देर बाद उन्हें पानी की दो चमचियां पिला देता और वो चिड़िया के बच्चे की तरह उनके सामने मुंह खोल देते। 3-4 बजे के करीब खानदान की 5-6 बूढ़ी औरतें दादा जान को देखने आईं। खाला भी और जलाल की अम्मी उनके साथ थीं। वो सब आते ही जलाल को देखकर झिझकीं। मेरा भांजा है, खाला भी ने बताया तो वो सब कुर्सियों पर बैठ गईं। जरा देर के लिए बिल्कुल खामोशी छाई रही। आप लोगों ने तो मुझे कभी पूछा ही नहीं, ऐसा दिल चाहता था सबसे मिलने को कि क्या बताऊं, खाला भी ने बातें शुरू कर दी। मगर ये अब्बा जान 6 बरस से बीमार हैं, एक मिनट की भी फुर्सत ना मिली कि कहीं इधर उधर आ जा सकूं। अरे कौन सी बीमारी थी जिसने हमला ना किया हो। अल्लाह तौबा है गुनाहों से, बातों का जैसे तूफान आ गया। हमारा खुद जी चाहता था कि तुमसे मिलें, पर नसीर भाई की वजह से घर में कभी कदम ना रखा। आज जब कबीर मियाँ ने आखिरी वक्त की इत्तला दी तो दिल न माना, सोचा इसी बहाने तुमको और कबीर मियाँ को भी देख लेंगे, वरना सच पूछो तो दिल में गुंजाइश नहीं। अरे वो कौन सी बुराई थी जो इन्होंने अपनों के साथ ना की हो। ऐ तुमसे तो कुछ छुपा नहीं, इन्होंने पुलिस की नौकरी करके कौन सा उदम था जो नहीं ढाया। जिसके घर चाहा चोरी का माल रखा कर छापा डलवाया, 6 महीने की कैद हुई और कलंक का टीका अलग लग गया। सगे चचा की इतनी बड़ी सफेद दाढ़ी पर भी रहम ना खाया, दुनिया अब तक उन्हें चोर कहती है, मरने के बाद भी टीका ना छूटा। अल्लाह अब इन्हें माफी दे, ऐसी जल्लाद तबीयत किसी की होगी, याद नहीं पड़ता कि कभी जिंदगी में कोई नेकी की हो। और ये सगे चचा वो ही थे जिन्होंने भाई के मरने के बाद उनको और उनकी माँ को पनाह दी। इनके बाप तो अपने पीछे धेला छोड़कर ना गए, ये 5वें दर्जे में पढ़ते थे। चचा ने लाख पढ़ाने की कोशिश की पर जी लगे तब ना, तबीयत ऐसी उधमी थी कि अपने जरा जरा से चचाजात भाई बहनों की ठुकाई करते रहे। चचा नसीहत करते तो उनकी माँ का मुंह बन जाता, वो भी बस ऐसी ही तबीयत की थी। 6वें दर्जे में 3 बार फेल हुए, इस पर हर दम की लड़ाई। भाई उनकी भी मेहनत की कमाई थी, अपने भी छोटे छोटे बच्चे थे। तंग आकर अम्मा बेटे को निकाल बाहर किया, ख्याल था कि 10-15 फाके पड़ेंगे तो हवास दुरुस्त हो जाएंगे और चचा से माफी मांगकर शरीफों की तरह रहेंगे, मगर इन्होंने कोई ऐसा काम ना छोड़ा जिससे खानदान की इज्जत तबाह हो। बूट पॉलिश की, तेरे मेरे घर सौदा सुलभ लाने की नौकरी की, अम्मा घर घर बर्तन मांजती फिरी, मगर ऐसे नेक चचा को पलट कर सलाम ना किया। आखिर में उन्होंने अंग्रेज के घर बैरे की नौकरी की।
जाने उस अंग्रेज के किस तरह जूते सीधे किए कि उसने उन्हें हेड कांस्टेबल बनवा दिया, फिर तरक्की करके थानेदार बने और इंस्पेक्टर बनकर पेंशन पाई। उस जमाने में जो कुछ किया वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। खानदान ने कई बार चाहा कि चलो गले मिल जाएं, मगर उनका तो सर आसमान से लगा हुआ था गुरूर के मारे। और जैसे सबको जलाने के लिए अपनी और बेटे की शादी गैर खानदान में की। अब तुम ही बताओ दुल्हन, इस घर में आकर तुमने कौन सा सुख पाया जो हम लोग जलते? बस खुदा ही बेहतर जानता है जो गुजरी है। खाला भी मुंह पर पल्लू रखकर जारो कतार रोने लगी। दादा जान के एक हाथ में जाने कहां से जिंदगी उमंड आई थी कि बार बार उठ रहा था। जलाल ने झुककर उन्हें गौर से देखा और खुले हुए मुंह में एक घूंट पानी डाल दिया। आंखों में अजीब भयानकपन आ रहा था। जान निकलने लगे तो सारा जिस्म खिंचता है। कब से ये हालत है? एक औरत ने जलाल से पूछा। जी कल रात से। ए अल्लाह, तौबा है गुनाहों से। अरे दुल्हन, तुम तो बहू थी, उन्होंने अपनी सगी खालाजाद बहन को जहर दिलवा दिया। बे माँ बाप की बच्ची थी, सब कुछ इन्हीं को समझती। शादी के बाद उसके सर फिरे मियाँ को कुछ शक हो गया, आकर उनसे शिकायत की तो कहने लगे बस जहर दे दो, पुलिस का मामला मैं ठीक कर लूंगा। और वो बेचारी 18 साल की उम्र में जमीन का पैवंद हो गई। ऐसी खूबसूरत थी कि देखे से भूख प्यास उड़े। दादा जान के गले से कुछ ऐसी आवाज निकली कि सब उधर मुतवज्जा हो गए। उनका हाथ जोर जोर से हिलने लगा था। भाई किसी मौलवी को बुलाकर सूरह यासीन पढ़वाओ, अल्लाह अब तो मुश्किल आसान करे, नेक बंदों का दम तो देखते देखते निकल जाता है। हाय अल्लाह सबको नेकी की तौफीक दे। खालू अब्बा कहते थे कि उनका एक दोस्त भी एक बार बेचारा चोरी के इल्जाम में धर लिया गया था। भागा भागा इनके पास पहुंचा कि पुलिस से पीछा छुड़ा दो। उन्होंने साफ कह दिया कि 100 रुपए दो तो अभी बचा लेता हूँ। ये हाल था पैसे की हवस का। ये नसीर बिल्डिंग वैसे ही तो नहीं बन गई, जाने कितने बेगुनाहों को फांसा तब ये सब कुछ बनाया। दादा जान के गले से अचानक खरखर की तेज आवाजें आने लगी। अरे कहीं घर्रा तो नहीं लग रहा? हे तौबा मेरे मौला, गुनाहों से तौबा तौबा। सब थोड़ी देर के लिए चुप हो गए, फिर सब अपने बुरके संभालती उठ खड़ी हुई। अब तो इजाजत दो दुल्हन, ए अपने तो ऐसे दिल हैं कि इनका भी ये वक्त देखा नहीं जाता। जलाल की अम्मी और खाला भी सबको छोड़ने बाहर तक गईं। शाम के 5 बज रहे थे। कमरे में बदबू और बातों की रफ्तार से जलाल के सर में धमक हो रही थी। मेहमानों के जाते ही दादा जान का घर्रा ठीक हो गया, बस आंखें डरावने हलकों में तेजी से गर्दिश कर रही थी। वो उन्हें पानी पिलाकर कमरे से बाहर आ गए। सहन में बुआ नसीबन जैसे उसके इंतजार में खड़ी थी। ऐ जलाल मियाँ, मैंने ये खीर पकाई है, एक जरा बड़े पीर की नियाज तो दे दीजिए, बड़ी मुद्दत के बाद खुदा ने ये दिन दिखाया है, अब तो आपके दादा जान से पीछा छुटेगा। बुआ नसीबन खिली जा रही थी। जलाल जवाब दिए बगैर कमरे में चला गया। उसका जी चाह रहा था कि जरा देर आंखें बंद करके चुपचाप पड़ा रहे। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे दादा जान का बेचैनी से हिलता हुआ हाथ उसके दिल की तरफ बढ़ रहा है। अभी वो अपने बिस्तर पर लेट भी ना पाया था कि खाला आ गई। ए बेटा, वो तुम्हारे खालू के अजीजदार आ गए हैं, उन्हें जरा बुड्ढे के कमरे में ले जाओ, मुझे तो शर्म आती है सबके सामने जाते हुए, तुम्हारे खालू तो अपने अब्बा के गम में सर निवाड़े बैठे हैं जैसे बड़ी दौलत लूटी जा रही है। ए और देखो, वो जरा चुपके से खीर पर न्याज तो दे देना, मैंने मन्नत मानी थी। जलाल ने नजरें झुका ली। खाला बी के चेहरे पर कितनी रौनक थी। जलाल कमरे से निकला तो सुरैया दरवाजे के पास से लौट रही थी। उसका जी चाहा कि उस वक्त सुरैया से थोड़ी बातें कर ले, शायद जरा सी तबीयत हल्की हो जाए। उसने आहिस्ता से आवाज दी, मगर सामने से उसकी अम्मी आ रही थी। वो जल्दी से मेहमानों के पास चला गया। जब वो सबको लेकर दादा जान के कमरे में पहुंचा तो वो आंखें बंद किए बेहिसो हरकत पड़े हुए थे। सबके जाते ही उन्होंने आंखें खोल दी। मेहमान एक लम्हे के लिए खामोश खड़े रहे। खुदा उनके गुनाह माफ करे, हमने भी माफ किया, उन्होंने तो कसर कोई नहीं छोड़ी, पर फिर भी खुदा मुश्किल आसान करे। दादा जान का हाथ फिर हिलने लगा और गले में खरखर शुरू हो गई।
काश नसीर भाई एक बार बोल सकते तो मैं उनसे पूछता कि मेरे बाप ने उन्हें पनाह देकर कौन सा गुनाह किया था और उन्होंने किसकी चोरी की थी जो मैं आज तक चोर का बेटा कहलाता हूं। चचाजाद भाई की आंखों में आंसू आ गए। माफ कर दो भाई, माफ कर दो, हमने भी माफ किया, खुदा हमें इस नेकी का बदला देगा। दोनों वक्त मिल रहे थे, सब कमरे से बाहर चले गए। जलाल ने शरबत अनार का एक चमचा उनके हलक में उंडेल दिया। वो टुकर टुकर छत तक रहे थे। कलवा को अंदर बिठाकर जलाल बाहर आ गया। खाला भी खड़ी उसका इंतजार कर रही थी। बावर्ची खाने में जाकर नियाज दे दो, उन्होंने सरगोशी की। मैं अरे जरा वजू कर लेना, तौबा है मेरी, आजकल के लौंडे तो नजरों नियाज से कोसों दूर भागते हैं। वो चुपके से बावर्ची खाने में चला गया। बुआ नसीबन ठुमक ठुमक कर नेमत खाने से खीर के प्याले निकालने लगी। रात खाने पर अच्छी तरह पेट भर लेना, जलाल मियाँ घर में मौत हो जाए तो 3 दिन चूल्हा ठंडा रहता है। जलाल जाने क्या सोचे जा रहा था। वजू करके उसने नियाज दी और जल्दी से अपने कमरे में चला गया। रात खाने पर खाला भी और अम्मा और सुरैया की जिद के बावजूद जलाल ने खीर न खाई। मुझे मीठी चीज अच्छी नहीं लगती खाला भी, मेरे हिस्से की खीर सुरैया को दे दीजिए। जलाल भाई हमारी खुशी में शरीक नहीं होना चाहते, सुरैया ने बड़ी संजीदगी से कहा। ये किसने इत्तला दी तुम्हें? आप ही तो हरदम दादा जान के कमरे में घुसे रहते हैं, सुबह से किसी ने इनकी सूरत देखी है? भाई मैं तो खालू जान का ख्याल कर रहा हूँ, और इसलिए भी कि खाला भी का कुछ हाथ बटा सकूं, वरना मुझसे कहो तो उधर का रुख ना करूं। लड़की तू हरदम ना सताया कर, जब देखो शरारत जब देखो ताने, भला ये भी कोई बात हुई? अच्छा तो लाइए जलाल भाई के हिस्से की खीर, सुरैया ने मुंह बनाकर कहा, और जलाल की अम्मी ने बड़ी शफकत से खीर के 2 प्याले उसे दे दिए। रात कोई भी न सोया, खालू जान अपने कमरे में बैठे हुक्का गुड़गुड़ाते रहे। दूसरे लोग बड़े कमरे में पड़े हुए पलंगों पर बैठे चुपके चुपके बातें करते रहे। दादा जान के कमरे में कलवा की ड्यूटी लगी हुई थी। बुआ नसीबन अपनी खाट पर लेटी करवटें बदल रही थी। खाला भी अपनी बहन से खुसर पुसर किए जा रही थी। वो याद है ना तुमको, जब सुरैया पैदा हुई थी तो मई की गर्मी पड़ रही थी, जलाल के मरहूम अब्बा ने एक खूबसूरत सी सुराई भेजी थी, मैंने वो अपने सिरहाने रख ली, 1 घंटे में पानी ठंडा बर्फ हो गया। उस पर कहीं बुड्ढे की नजर पड़ गई, बस चल के खाक ही तो हो गया। पर्दे की ओट से कंकरी मारी और सुराई में इतना बड़ा सुराख हो गया। हाय ये आदमी तो मुझे ठंडा पानी पीते भी नहीं देख सकता था। इस पर तुम्हारे बहनोई की बेजबानी, बाप के खिलाफ 1 लफ्ज भी ना सुन सकते। और वो भी याद होगा कि हजारों बार के दोहराए हुए किस्से खत्म होने ही में नहीं आते। खाला भी बातें करते करते दादा जान के कमरे का फेरा भी लगा आती। आधी रात गुजर चुकी थी, हल्की सी खुनकी होने लगी। बुआ नसीबन, कल्लू ने कमरे के पास आकर आवाज दी। है क्या हुआ? खाला भी और जलाल की अम्मी एक साथ खड़ी हो गईं। बुआ नसीबन भी बड़बड़ाकर अपने पलंग पर बैठ गईं। अरे कुछ नहीं जी, बीड़ी जलाने को माचिस चाहिए, बावर्ची खाने में ताक पर रखी है, जाकर ले ले। बुआ नसीबन लेट गई, बस बीड़ियां पीता रहता है हरामजादा। वो बड़बड़ाई और 1 मिनट के लिए सन्नाटा छा गया। हा पता नहीं जान कहाँ अटक गई है, जलाल की अम्मी ने लंबी सांस भरी। जरा देर पहले देख आई हूँ, चेहरा बिल्कुल मिट्टी हो रहा है, मुश्किल से सुबह होगी, खाला बी ने तसल्ली दी। सुबह हो गई, मिट्टी जैसे चेहरे पर अभी तो जिंदगी के दाने फूट रहे थे। वो अब तक पड़े पड़े सबकी तरफ देख रहे थे, आंखों में अजीब सी बेबसी लरस रही थी और एक हाथ मुसलसल हिले जा रहा था। जलाल सिरहाने बैठकर यखनी पिलाने लगा। खालू जान डॉक्टर के साथ कमरे में आए और फौरन चले गए। थोड़ी देर बाद सुरैया आ गई। उसने आज बड़ी मुद्दत के बाद इस कमरे में कदम रखा था। जलाल ने इशारे से बैठने को कहा, अगर सुरैया साथ दे तो तीमारदारी का वक्त बड़े मजे से कट जाए, मगर सुरैया तो पलक झपकते ही जाने को मुड़ी। बैठ जाओ ना सुरैया, मैं तो सिर्फ तुमको देखने आई थी, मैं तो बहुत खराब लड़की हूँ, जलाल भाई दादा जान को मेरी मौजूदगी से तकलीफ होगी। वो जल्दी से बाहर चली गई। दादा मियाँ के गले से देर तक खरखर की आवाज आती रही। उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली। या तो सुबह शाम का इंतजार हो रहा था या सब पर एकदम मायूसी तारी हो गई।
6 दिन तो इसी हालत में गुजर गए। ऐ बहू बेगम, ऐसा हाल तो हमने कभी किसी का ना देखा था। अल्लाह से तौबा है, बेचारे जलाल मियाँ का उस कमरे में बैठे बैठे बुरा हाल हो गया है। इतना सा मुंह निकल आया है, अब तो खुदा माफी दे दे बड़े मियाँ को। तौबा तौबा। बुआ नसीबन कानों की लोहें छूकर गाल पीटने लगी। ये आसानी से नहीं मरेंगे, जलाल की अम्मी सर हिलाकर कहती। जालिम की रस्सी दराज होती है। कहना तो नहीं चाहिए, मगर बाजी सच्ची बात तो ये है कि मरने के बाद भी ये इस घर से नहीं जाने के, ये अपनी दौलत पर सांप बनकर बैठेंगे। इनकी तो जान सिर्फ पैसे में अटकी हुई है। ऐसी तो बातें ना कीजिए अम्मी, जलाल ने टोका। हाँ भाई, ऐसे वक्त से तौबा ही करो। सारी जिंदगी तरस तरस के गुजारी है, जाने कितने बहुत से अरमान थे। रोज सुनते हैं कि कायदे आजम पाकिस्तान बनाएंगे। उस मुकद्दस जमीन पर अभी से एक मकान ना बना लिया तो फिर वहां आंखों में लगाने को धूल भी ना होगी। मेरा जी चाहता है वहां एक मकान बनाकर उसे जलाल के नाम कर दूं। मेरा क्या है, कभी यहाँ रहे कभी वहां। उनके चेहरे पर हसरत बरस रही थी। जरूर बनाएंगे मकान अम्मी, जलाल ने तसल्ली दी। अलीगढ़ कॉलेज से सुरैया के दोनों भाई भी आ गए थे और 4 दिन की छुट्टी खत्म होने वाली थी। खामखा परेशान किया अब्बा मियाँ ने तार भेजकर, पढ़ाई में हर्ज हो रहा है, उन्होंने कई दफा झल्ला कर कहा। जबान बंद हुए 10-12 दिन गुजर गए थे। डॉक्टर रोज आता और चला जाता। सुरैया के अब्बा दफ्तर चले जाते तो वक्त से पहले ही भाग आते। बुआ नसीबन इन दिनों सख झल्लाई फिरती। जलाल सारा दिन दादा मियाँ के कमरे में बैठा उन्हें दवा यखनी और पानी पिलाता रहता। सुरैया उदास फिरती रहती। घर में अजीब इंतजार और मायूसी की फजा थी। सुरैया के भाई 4 दिन गुजार कर चले गए। है अपने मासूम पोतों के हाथ से उठते तो खुदा गुनाह माफ कर देता। जलाल जब दोनों भाइयों को स्टेशन छोड़कर आया तो बुआ नसीबन ने बड़ी हसरत से कहा, ये दवाएं नहीं बंद होंगी, इन कमबख्तों ने ही दम अटका रखा है। 12वें दिन खाला बी ने जलाल के हाथ से दवा की बोतल छीन ली और चिलमची में उंडेल दी। अरे अब तो एक नेकी करो, बस अब मर जाओ। खाला बी दादा जान के सामने हाथ फैलाकर रो दी। इन्हें मौत नहीं आने की, ये नहीं मरेंगे। खाला बी, जलाल चीख पड़ा और खाला बी रोती हुई कमरे से निकल गई। जलाल ने यखनी का एक चमचा दादा जान के खरखराते हुए गले में डाल दिया। उनकी आंखें जैसे बहुत गहरे सुराखों में पड़ी टमटमा रही थीं। जलाल कुर्सी से उठकर दादा जान के पलंग की पट्टी पर बैठ गया। दादा जान, दादा जान, जलाल ने बड़े हौले से पुकारा। वो उनका हिलता हुआ हाथ थामकर सहलाने लगा। सब आपको बुरा कहते हैं कि आप मर जाएं, मगर दादा जान, कोई नहीं जानता कि आपकी मौत मेरी जिंदगी को एक बहुत बड़ा दुख दे जाएगी। वो बड़े प्यार से उन्हें देखने लगा। तारीख सुराखों में पड़ी हुई आंखें उसके चेहरे पर जम गईं। कौन कहता है कि आपने जिंदगी में कोई नेकी नहीं की? आपकी नेकी की एक जिंदा मिसाल तो मैं खुद हूं। क्या आपको मालूम नहीं कि मैं 3 साल से आपके घर में हूं? आपके पैसे से मैंने पढ़ा है, आपके घर में खाता हूं। आपने ही हमें भीख मांगने से बचा लिया। अब मैं तालीम खत्म करके इस लायक हो चुका हूं कि अच्छी सी मुलाजमत कर लूं और वो एक लम्हे के लिए झिझक कर चुप हो गया। और एक पूरा खानदान आपकी नेकी की वजह से परवान चढ़ेगा। आपका ये एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगा, आपको इस नेकी का बदला जरूर मिलेगा। उसके चेहरे पर जमी हुई आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद होने लगी। दादा जान के वहशतनाक चेहरे पर अजीब सा सुकून छा रहा था। दादा मियाँ, आप कितने अच्छे इंसान हैं, आपने कितनी बड़ी नेकी की है। दादा जान ने बड़ी दिक्कत से आंखें खोलकर उसे देखा और फिर उनके होंठ मुस्कुराने के लिए फैल गए। खाला भी जलाल को आवाज दे रही थी, वो जल्दी से बाहर निकल गया। दोनों वक्त मिल रहे थे। बुआ नसीबन सहन में पड़े हुए पलंगों पर बिस्तर लगा रही थी। अरे लड़के, अपने खालू के ख्याल से इस तरह क्यों जान मार रहा है? नसीबे दुश्मना, तुझे कुछ हो गया तो मैं कहीं की ना रहूंगी, उसकी अम्मी ने चुपके से डांटा। बस जब खालू घर में हुआ करें तो उन्हें दिखाने के लिए दादा जान के पास चला जाया कर। ए, वो जाने कब तक ना मरे, तेरी सेहत तो 2 कौड़ी की ना रहेगी।
ये तो दीवाना हो गया है, खाला बी ने भी कहा। दादा जान के कमरे में कलवा की ड्यूटी लगाकर सब सो गए। सुबह तड़के तड़के खाला बी के चीखने की आवाज से उसकी आंख खुल गई। अरे कोई उनको बताओ कि अब्बा मियाँ का इंतकाल हो गया।